दूर फिरंगी को करने की सबने मन में ठानी थी। चमक उठी सन 57 में वो तलवार पुरानी थी। बुंदेले हर बोलो के मुंह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। झांसी की रानी से परिचय बचपन में इस कविता ने कराया, पर इस कविता की जो जननी है, जो कवयित्री है, उससे परिचय कराना बचपन भूल गया। या शायद कविता कवयित्री से बहुत आगे निकल गई। सुभद्रा कुमारी चौहान। सुभद्रा कुमारी चौहान का जन्म 1904 में नागपंचमी के दिन इलाहाबाद के निकट निहालपुर नामक गांव के एक जमींदार परिवार में हुआ। पिता को विद्या से बहुत लगाव था और इसीलिए विद्यार्थी जीवन विद्या के गढ़ प्रयाग में बीता। बचपन में एक सहेली थी जिसका नाम था महादेवी वर्मा, और कुछ दोस्त थे जो काव्य ग्रंथ थे जो हमेशा उनके पास रहते थे। नतीजा यह हुआ कि बाल्यकाल से ही कविताएं रचने लगी, और कविताएं भी ऐसी जो ओज और राष्ट्रीयता की भावना से भरी हुई थी। गुलाम देश को इससे ज्यादा और क्या चाहिए था। 1919 में खंडवा के ठाकुर लक्ष्मण सिंह के साथ विवाह तो हुआ और वे जबलपुर भी आ गईं, पर विवाह बंधन में बांध नहीं पाया। और 1921 में गांधी जी के असहयोग आंदोलन में भाग लेने वाली वो पहली महिला थी जो 2 बार जेल भी गई, पर सृजन के कार्य में उन्होंने बाधा नहीं आने दी। 3 कहानी संग्रह प्रकाशित हुए और राष्ट्रीयता से भरी हुई तमाम कविताएं, सीधी, सरल, स्पष्ट और आडंबरहीन खड़ी बोली, वीर और वात्सल्य रस से भरी हुई मोहक कविताएं। और कविताएं चलती रहती, पर 15 फरवरी 1948 को एक कार दुर्घटना में उनका आकस्मिक निधन हो गया। मरणोपरांत भारतीय डाक विभाग ने उनके सम्मान में एक डाक टिकट जारी किया। भारतीय तटरक्षक सेना ने उनकी राष्ट्र प्रेम की भावना को सम्मानित करने के लिए एक तटरक्षक जहाज को सुभद्रा कुमारी चौहान का नाम दिया। और भी कई सम्मान मिले हैं सुभद्रा कुमारी चौहान को, पर उनके लिए जो उनका सच्चा सम्मान है वो उनकी कविताएं हैं और हिंदी काव्य जगत में उनका मुकाम है। हिंदी काव्य जगत में ये अकेली ऐसी कवयित्री हैं जिन्होंने अपने कंठ के पुकार से लाखों भारतीयों को अपना वैभव त्याग कर स्वतंत्रता संग्राम में अपने को समर्पित कर देने के लिए प्रेरित किया। बरसों तक सुभद्रा जी की झांसी वाली रानी थी, और वीरों का कैसा हो बसंत जैसी कविताएं हम सबके हृदय में आग फूंकती रहेंगी। और उनके अपने ही शब्दों में, तेरा स्मारक तू ही होगी, तेरा स्मारक तू ही होगी, तू खुद अमिट निशानी थी। तेरा स्मारक तू ही होगी, तू खुद अमिट निशानी थी। बुंदेले हर बोलो के मुंह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी।